घूमने के लिए आए हुए दो अतिथियों का नदी में डूबकर हुआ मौत और दो लोग घायल हो गए। बता दें कि घटना में मृत हुए एक किशोरी और युवती एवं घायलों की शिनाख्त अभी तक नहीं हो पाई। घटना से इलाके में सनसनी फैल गई। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार नागरकाटा घाट के चाय बागान में अपने परिजन के यहाँ कुछ लोग कोलकाता और सिलीगुड़ी से घूमने के लिए आए हुए थे, जहाँ रविवार दोपहर को 7 लोग नदी के सामने घूमने के लिए गए। अचानक नदी में बाढ़ आ गया और दो युवती और दो व्यक्ति नदी में डूब गए। तत्काल ही दो युवक को घायल अवस्था में नदी से बाहर निकाला गया, लेकिन नदी में बाढ़ बढ़ने के कारण किशोरी और युवती नदी में डूब गए। एक युवती को मृत अवस्था में ग्रास मोड़ चाय बागान के निकट स्थित गठिया सेत के सामने से बरामद किया, जबकि किशोर को मृत अवस्था में छठ टंडू गठिया नदी से बरामद किया गया। गठिया नदी में भसा गया। कितना बॉडी मिला अभी तक? एक ठो मिला है। दो ठो बोल रहा था ना? एक ठो मिला है अभी लास्ट। अच्छा, माँ के साथ बच्चा भी बोल रहा है ना? बच्चा तो उसको तो नहीं दिखा है अभी, तो हम लोग देखने आए तो एक ठो ही मिला। कहाँ से बहा क्या बोल रहा है? ये तो गठिया का वहाँ से बहा के आया बोल रहा है। ऐसे पता चला है ये लोग जो मर गया कहाँ कहाँ का है? कहाँ का है वो तो पता नहीं चला है अभी तक। बॉडी को उठाया यहाँ से? उठा के ले जा रहा है। ये कौन जगह है? ये तो गरसमोर का नीचे। कौन नदी है ये? गठिया नदी। हमार नाम सफिया रहमान सरकार। एखने आज के हठात नदी बना आसे, से बनाय एक महिला कम बसी मे से ऊपर थे भेसे आसे और एखानकार लोकल लोक देखे ताके जल थे तुले डांगा रखे, तो तारपर देखा जाए से मेटी मारा गेछे। परवर्ती आरो जानते परलम जे आरो एक डेड बडी रयेछे आमादेर बाड़ी थे 1 किलोमीटर आर हाफ किलोमीटर उपरे, सेटा महिला दुजने परस्पर जानते परलम जे दुजने नाकि मा एवं मे। एखोनो पर्यन्त सठिक बोला जाच्छे ना, परस्पर जानते परलम गाछिया बागानेर कोनो असिस्टेंट मैनेजारेर फैमिलिर लोक होते पारे, किन्तु टोटालटाई कनफार्म नय। এটা তো খুবই দুঃখজনক ব্যাপার। হয়তো শুনতে পাচ্ছি যে হয়তো বেড়াতে আসছে কলকাতা থেকে, এটা যদি সঠিক হয়ে থাকে তাহলে তো আরও দুঃখজনক ব্যাপার। বাড়ি থেকে অনেক দূরে ঘুরতে আসে, হঠাৎ করে হড়কা বন্যায় তলিয়ে গিয়ে মৃত্যু হওয়াটা খুবই দুঃখজনক ব্যাপার। আমাদের এই এলাকার লোক সবাই এই ঘটনা শোকাহত এবং আমরা সবাই দুঃখিত অনুভব করছি।